भाई बेल हो चुके खराब और चलिए ठीक करते हैं नीचे। आधा काम हो चुका है, पुरानी बेल निकल चुकी है, लेकिन इसको लगाने में कुछ डिफिकल्टीज आ रही है, लेकिन लग जाएगी। तो अभी फिलहाल के लिए पॉज पर है। खाना लग चुका है तो खाना खाते हैं एंड उसके बाद बेल लगाएंगे। चलिए चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं भाई। Great success. Now, we are going to make a phone cover out of a balloon. First, you blow a balloon. So we have the balloon and we have the phone right here. So now what we do? We just take the phone, press it towards the balloon, and slowly press really hard. Keep in mind, don't let the balloon burst because you will be scared after that. So like you keep pressing. Is the mic coming in the way? But I can't even move the mic because my hands are not free. It's something like yes, it's working. It's working. It's working. What? Bro! Let's just go. We did it, finally. And to finish it off, we need to cut this thing. Am I doing a surgery, bro? I guess no, I cannot put my password. We'll have to do some modifications, but this shit is good, bro. हाँ आर्या बता हम क्या कर रहे हैं आज। हेलो जी, मेरा नाम है आर्य, मैं इनका बाप और भाई और हाँ बस काफी थोड़ी सी यहाँ क्या हुआ है मेरे आर्या तेरा चेहरा ही वैसा। अपन के पास वो देख आयरन है, लोहा है, लोहा आयरन इंगोट सब ले ले और एक आर्मर का सब आयरन ले लूं। तुम दे दो मुझे हेलमेट बना एक हेलमेट यस 5 लेगिंग्स मुझे नहीं पता क्या बोलते हैं भाई माइनक्राफ्ट में लेगिंग्स यस भाई कौन सा लायरा का बिजनेस है भाई ये लोहे का लेगिंग्स कौन पहनता है एक शर्ट बना जस्ट प्ले यस वेरी गुड और एक जूते बना बूट्स अरे हाँ बस वो चड्डी भी बना दे। प्यूडीपाई कौन है वो मुझसे सीख के गया आता था वो सुबह 9 बजे क्लास में माइनक्राफ्ट क्लास के लिए। अरे नीला सॉरी हमें मारना पड़ेगा। मार ही दिया ओहो सोड का स्ट्रेंथ इधर सब छुपे हुए एक दिख नहीं रहा ना आ रहा सब तेरी वजह से ब्राइटनेस कम करना भाई यार ये फंस गए जाएंगे ज़ोंबी बॉम्बी आ जाएगा अपने मेरे को कुछ नहीं दिख रहा है अरे देखो कुछ दिख रहा है और वही क्या चल रहा है अरे कुछ तो दिखा हाँ ये रुक चल अबे यहाँ पे ज़ॉम्बी खा लेंगे इतना सारा अपने आर्मर बनाया भाई ब्राइटनेस एकदम बढ़ा दे अबे अब कैसे बढ़ाओ कामली स्विच ब्रो कामली वेरी गुड कर दे इतनी गांड पड़ गई है अभी तो वही शुरू हुआ है बस ये हर जाओ कुछ भी खाना ढूंढ पहले ये खाना खाओ हाँ मार ठीक है it's fine it's not fine भागो जो
भाई साहब वहाँ गाय I mean कुछ तो है भाई साहब वापस जाओ घर जाओ किसने किसने बोला बाहर तूने बोला. क्यों बोला घर जाओ जो But that was it for today's vlog. I'll see you tomorrow at 1:32. Bye bye.